पत्रकार कुंवारा होता है। कौन बोला कौन बोला कौन बोला कौन बोला? ये अय्यर भाई। बात के प्रारंभ में सिर्फ एक छोटा सा सवाल करना चाहता हूँ, आखिर सोई चेतना को कौन जगाता है? अभी चेतना को तो उसका परिवार वाले ही जगाते होंगे ना मेहता साहब। अभी इधर चेतना कहाँ से है? कौन है चेतना? तो मैं कहा था तू वही भाई, मैं आप दुकान में गलत बात है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि किसी भी आयोजन में मैंने अपनी कभी कोई इच्छा प्रकट नहीं की। हाँ तो रहना था ना, आज पे क्यों प्रकट कर रहे हैं ना? कीजिए कि अपना भारत देश एक बाग है, तो बाग में जो कलियां होती है उनका जतन करके उनको फूल कौन बनाता है? बोलो, शिक्षक बना माली।